अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम बैक टू अनदर वीडियो, वेलकम बैक टू अनदर ब्लॉग। आज जुमे का दिन है और मेरी छुट्टी है और एज ऑन माई डे ऑफ कोर्स पेंडिंग काम जो है वो बंदा करता है। और मेरी काफ़ी टाइम से जो है वो कटिंग मेरी पेंडिंग थी और मैंने सोचा कि छुट्टी वाले दिन करवाऊँगा। लास्ट वीक गुजरा, टाइम नहीं मिला। सो अभी मैं जा रहा हूँ हेयर कट करवाने। उसके बाद जब मैं वापस आऊँगा तो मैंने रेडी होकर जुमा पढ़ने जाना है। तो आज आप लोगों को मस्जिद भी दिखाते हैं और उसके बाद हाँ, जो मैंने नई गाड़ी ली है उसको मैं ब्लॉग के एंड पे रिवील कर रहा हूँ। देखना मत भूलेगा, इस ब्लॉग को एंड तक देखें और लाइक करे बगैर आपने भागना नहीं है। यार मौसम जो है ना आज वो बहुत मज़े का है, बहुत ही मज़े की धूप निकली हुई है आज। तो मैं कहता हूँ बहुत अच्छा लग रहा है। वैसे नॉर्मली जो है यहाँ पर बहुत ही ठंड रहती है, क्लाउडी रहता है, स्नो होती रहती है, लेकिन इस विंटर में इतनी स्नो नहीं पड़ी। थोड़ी सी स्नो पड़ी है लेकिन ज़्यादा नहीं पड़ी। बट विंटर काफ़ी मतलब यहाँ पे कोल्ड रहता है। राइट नाउ अभी भी काफ़ी जो है टेम्परेचर वो लो चल रहा है। हम आ गए हैं जहाँ से हमने बाल कटाने हैं, इसका नाम है स्पोर्ट क्लिप्स। तो यहाँ से अभी हेयर कट करवाते हैं। मस्जिद पहुँच चुके हैं, ये हमारी मस्जिद है और ये सारी पार्किंग है। गाड़ी चलते हैं अंदर, चलकर जो है नमाज़ पढ़ते हैं बिकॉज़ टाइम जो ऑलरेडी 1:10 हो गया है और डेट है 24। एक्चुअली हुआ ये है कि मैं नमाज़ पढ़ता हूँ 12 बजे वाली, बट आज जो हुआ ये मेरे साथ कि मैं कटिंग करवाने चला गया था। हेयर कट के बाद जब मैं घर पहुंचा और फिर मुझे कट भी करना था, शेव भी करना था। सो उसके बाद मैं जब शॉवर लेने गया तो फिर 11:50 हो गए थे। तो पीछे 10 मिनट में मैं पहुंच नहीं सकता था। ऑफकोर्स मुझे नहाना भी 12:20 हो चुके थे और फिर मुझे गाड़ी में गैस भी फिल करनी थी। गैस मीन्स पेट्रोल, यहाँ पे पेट्रोल को जो है वो गैस बोला जाता है, CNG नहीं। तो फिर उसके बाद फिर मैं यहाँ पर आया हूँ और अभी पार्किंग में मैंने 2 मिनट वेट किया। फिर अभी बस अंदर जा रहा हूँ, जाकर नमाज़ पढ़ता हूँ। नमाज़ पढ़कर फिर आप लोगों को मैं एक रेस्टोरेंट लेकर जाता हूँ जो कि बहुत मज़े का रेस्टोरेंट है। उसके अंदर चिकन सैंडविच जो है वो बड़ा अच्छा है और उनके पास वो कबाब और चावल ये सब चीज़ें होती हैं। तो आज आपको मैं लंच दिखाता हूँ। हाँ जी, तो नमाज़ पढ़ ली है, अभी मैं जा रहा हूँ खाना खाने के लिए। रेस्टोरेंट में चलते हैं, आपको मैं रेस्टोरेंट दिखाता हूँ, मज़ा आएगा आपको खाने का। ये रहा जी खाना, ये है चिकन सैंडविच और ये रहा राइस विद कबाब्स। और कल मेरे एक बड़े करीबी फ्रेंड आ रहे हैं पाकिस्तान से, उनको पिकअप भी करेंगे। पिकअप करने के बाद वो यहाँ पर आ रहे हैं बच पर घूमेंगे फिरेंगे। फिर हम लोग न्यू ईयर जो है वो साथ में सेलिब्रेट कर रहे हैं, वो भी हम न्यूयॉर्क में। सो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। जी तो जैसे अब आप सब लोगों को पता चल ही गया है कि गाड़ी कौन सी वाली ली है, रिवील कर दी है मैंने। ये है मर्सिडीज़ बेंज GLA 254 मैटिक विच इज़ SUV मीन्स के जो बड़ी गाड़ी होती है, बड़े इंजन वाली होती है, जो कि स्पेशली हिली एरिया स्नो के टाइम के लिए यूज़ होती है। सो SUV ली है, बहुत अच्छी है। फ्रंट पे मैंने अपने नाम का प्लेट डाला है विच इज़ राइट हेयर, आपको दिखेगा। और उसके बाद जो है मॉडिफिकेशंस आ रही हैं इसकी, बहुत जल्द मॉडिफिकेशंस आ रही हैं। आप लोग कमेंट बॉक्स में बताइए कि इसमें मॉडिफाई क्या करना चाहिए, क्या चीज़ डालनी चाहिए और क्या चीज़ ऐसी की ऐसी रहनी चाहिए। लोग गाड़ी देख चुके हैं आप लोग और मुझे कमेंट्स में बताना आपको गाड़ी कैसी लगी, मेरी चॉइस कैसी थी और उसके बाद ब्लॉग कैसा लगा। और बहुत से लोग हैं जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ, तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं जा रहा हूँ हुक्का कैफ़े, वो मैं ब्लॉग में डाल नहीं सकूँगा, इट्स समथिंग पर्सनल। और हुक्का कैफ़े से आके फिर मैं सो जाऊँगा। और थैंक यू सो मच, अल्लाह हाफिज़, सी यू गाइस इन द नेक्स्ट व्लॉग।